بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته ومن استنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد باب في بيان كثرة طرق الخير یہ باب نیک اعمال کے راستوں کے زیادہ ہونے کے بیان میں خیر کے راستے اللہ نے بہت زیادہ بنائے ہیں. باب کا خلاصہ کہ خیر کے راستے اللہ نے بہت زیادہ بنائے ہیں. دو ہفتے پہلے بتایا تھا کہ خیر کا راستہ وہ راستہ کہلاتا ہے جو انسان کو اللہ کی طرف لے جائے, اللہ کی رضا کی طرف لے جائے, جنت کی طرف لے جائے. یہ راستہ خیر کا راستہ ہے. اور جو راستہ انسان کو شیطان, گمراہی, جہنم کی طرف لے جائے وہ شر کا راستہ ہے. اور یہ بھی اللہ رب العزت کا بہت زیادہ احسان ہے کہ اس نے خیر کے راستے بہت زیادہ بنائے, اس کو ریسٹرکٹڈ نہیں کیا کہ خیر کا ایک ہی راستہ ہے, اسی راستے پر آپ کو چلنا ہے بس. جنت کے بھی 8 دروازے بنائے, جنت کے بھی کتنے دروازے بنائے, 8 دروازے بنائے. تو یہاں سے دروازے کس کی طرف اشارہ کرتے ہیں, اسی کی طرف اشارہ کر گئے ہیں کہ خیر کے راستے بھی بہت زیادہ ہیں, تم کسی بھی راستے سے جنت میں جا سکتے ہیں. ایک ہی راستہ نہیں. تو یہ اللہ کا اس امت کے اوپر احسان ہے, فضل ہے کہ اس نے خیر کے راستے بھی بہت زیادہ بنائے. کسی بھی راستے سے انسان اللہ کو راضی کر لے, اس میں اصل اصول جو فنڈامنٹل ہے, جو بنیادی چیزیں ہیں, وہ عبادت 3 طرح کی ہے. یا تو بدنی ہوگی, انسان اس کو اپنے جسم سے ادا کرے گا, نماز ہے, روزہ ہے. یا ایک مالی عبادت ہوگی کہ انسان اپنے مال کے ذریعے اس کو ادا کرے گا, زکوٰۃ ہے, صدقات ہے, خیرات ہے, نفقات ہے. یا دونوں, بدنی بھی ہوگی اور مالی بھی ہوگی, فزیکل بھی ہوگی اور مالی بھی ہوگی, دونوں جمع ہو جائیں گی. حج ہے, جہاد فی سبیل اللہ ہے, اللہ کے راستے میں نکلنا ہے, اس میں دونوں چیزوں کی ضرورت پڑتی ہے, مال کی بھی ضرورت پڑتی ہے اور جان کی بھی ضرورت پڑتی ہے. تو بہت سارے راستے جو ہیں ان تینوں, اصل تو یہی ہے, یہ روٹ ہے, یہ بنیاد ہے, یہ سارے راستے یہاں آ کر مل جاتے ہیں. اب کسی انسان کو نماز کا شوق ہوتا ہے تو وہ نماز کے راستے سے اللہ تک پہنچتا ہے, اس کو نماز پڑھنے میں مزہ آتا ہے. کسی انسان کی طبیعت ایسی ہوتی ہے کہ اس کو روزہ رکھنے میں مزہ آتا ہے تو خوب روزے رکھتا ہے تو اس راستے سے پہنچے گا. کسی انسان کو اللہ کے راستے میں جانے میں مزہ آتا ہے تو وہاں ساری عبادتیں وہ وہاں کرتا ہے تو وہ اس راستے سے پہنچے گا. تو بہت زیادہ اللہ تعالیٰ نے خیر کے راستے بنائے ہوئے, اسی کو یہاں امام نووی رحمۃ اللہ علیہ بیان فرما رہے ہیں کہ بہت سے راستے ہم کو معلوم ہیں اور جو راستے ہم کو معلوم نہیں ہوں گے وہ اس باب کے ذریعے ہم کو بتائیں گے. پچھلے ہفتے بھی میں نے قرآن کریم کی آیت پڑھی کہ اللہ تعالیٰ فرما دیں, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, وما تفعلوا من خیر فإن اللہ بہ علیم, کہ تم خیر کا کوئی بھی کام کرو گے, چاہے ظاہراً کرو گے, چھپا کر کرو گے, اوپنلی کرو گے, اللہ اس کو جانتا ہے, اللہ تعالیٰ اس کو جانتا ہے. اللہ سے کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے, بلکہ حدیث پاک میں آتا ہے, حضرت جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں مجھے امت کے اعمال بتائے گئے,
मेराज में गए, वहाँ जन्नत जहन्नम दिखाई गई, तो वहाँ पर कहा कि छोटी सी छोटी चीज़ भी फरिश्तों ने लिखी है कि एक इंसान ने मस्जिद के अंदर थूका है और थूकने के बाद उसको साफ नहीं किया, तो कहा कि वो भी चीज़ नामे अमल में लिखी हुई है। तो इतना इंसान, ऐसी चीज़ है कि इंसान उसको कंसिडर करता भी नहीं है, मामूली चीज़ है। अब तो चूँकि सफ़ों का ज़माना आ गया, आज भी आप ऐसी मस्जिदों में जाएंगे जहाँ कच्चे फर्श होते हैं, जहाँ पर सफ़े वगैरह नहीं होती है, वैसे ही बहुत सारी जगह हैं, हम जानते हैं, हम भी ऐसी जगह जानते हैं कि जहाँ मस्जिदों में सफ़े भी नहीं होती है, सिर्फ लोग इसके ऊपर नमाज पढ़ते हैं। तो उस ज़माने में लोग ऐसा ही करते थे कि वो नीचे स्टोन का जो फर्श बिछा हुआ होता था, वही चीज़ें कमरियाँ वगैरह बिछी हुई है, तो इंसान वहीं थूक दिया करता था, मस्जिद का एहतराम नहीं करता था। हज़रत जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि किसी इंसान ने मस्जिद में थूका और थूकने के बाद उसको साफ नहीं किया, वो भी उसके नामा अमल में लिखा हुआ था। और फरमाया कि अगर किसी इंसान ने रास्ते में कोई चीज़ तकलीफ़ की पड़ी हुई थी, तकलीफ़ की कोई चीज़ पड़ी हुई थी और उसको हटाया, तो वो भी उसके नामा अमल में लिखा, यानी ये नेकी का काम है। अब एक इंसान है रास्ते से आ रहा है, रास्ते में केले का छिलका पड़ा हुआ है, अब उस पता है कि भाई हज़रत है, अगर कोई किसी इंसान का पैर हो गया तो गिर जाएगा कोई इंसान। अब इंसान ने उसको लेके एक अलग जगह के ऊपर रख दिया। आपने कोई कील रास्ते में आते हुए देख ली, कोई खीली वगैरह पड़ी हुई थी, कोई नेल पड़ी हुई थी, आपने उसको हटा के साइड पे रख दिया। अब ये ऐसी चीज़ है कि इंसान को उसमें कोई मेहनत की ज़रूरत नहीं पड़ी, वो तो वैसे ही चल रहा था, उसको पैर से हटा दिया। लेकिन ये भी ये एक अच्छा अमल है, नेक अमल है, फरिश्तों ने ये अमल भी उसके नामा अमल में लिखा। मा यल्फिज़ु मिन क़ौलिन इल्ला लदैहि रक़ीबुन अतीद, कोई भी इस बात तो अपने ज़बान से निकालोगे तो वहाँ लिखा हुआ पाओगे उसको। फ़मन यअमल मिथक़ाला ज़र्रतिन खैरन यरा, वमन यअमल मिथक़ाला ज़र्रतिन शर्रन यरा, अच्छा अमल मौजूद है। इंसान सोचेगा कि यार ये भी यहाँ पर मौजूद है, बल्कि अल्लाह आयत ही कहना चाहती है कि अल्लाह से कोई चीज़ ढकी छुपी हुई नहीं। अल्लाह ताला ने यहाँ तक के मुशरिकीन के कौल को, यहूदियों के कौल को कुरान में नकल किया है। जब सदके की आयत नाजिल हुई, तो ये लोग मुशरिकीन बातें करने लगे कि इन्नल्लाह फ़कीरुन वनहनु अग्निया सनक्तुबु मा क़ालू वक़त्लहुमुल अंबिया वग़ैरह, कि अल्लाह फ़कीर हो गया, अल्लाह हमसे पैसे मांगते हैं। सदके जब मोमिनीन को ये हुक्म दिया गया कि अल्लाह के रास्ते में खर्च करो, तो ये लोग कहने लगे कि अल्लाह नऊज़ुबिल्ला फ़कीर हो गए, इन अल्लाह फ़कीर वना हो गए, सनक तो वो माँ कौल, अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं कि इन्होंने जो बात कही है हमने उसको लिखवा लिया। अल्लाह फरमा रहे हैं कि हमने उसको लिखवा लिया। अल्लाह ने क्यों लिखवा लिया भाई? इंसान है ना इंसान, ये आज कुछ कहता है कल कुछ कहता है, आज कुछ कहता है कल कुछ कहता है। इसीलिए भाई अल्लाह ताला कहते हैं कि उसने जो बात, उन्होंने जो बात कही हमने फरिश्तों से लिखवा लिया है। इंसान तो ये ना, रात में कुछ बात कही, सुबह में उठ के फिर गया कि मैंने नहीं कहा था। इसीलिए अपने मामलात को क्या करेंगे, इंसान को लिख कर करना चाहिए, वर्बल नहीं करना चाहिए। खुसूसन कोई ट्रेड वगैरह हो, ट्रांजेक्शन वगैरह हो, कोई बात हो, तो उसको लिख कर करना चाहिए इंसान को। तो इंसान के पास लिखी हुई बात होती, इंसान फिर सकता अल्लाह ताला फरमा कि हमने लिखवा लिया। इसीलिए कुरान पाक में हदीस में क्या आता है कि इंसान कयामत में अल्लाह ताला के सामने हाजिर होगा तो कहेगा अल्लाह के, ये तो मुझे मालूम नहीं है। जब उसके नामा अमल उसको दिखाए जाएंगे तो दुनिया में आदत होती है ना इंसान की, जब इंसान जब पकड़ा जाता है कहेंगे नहीं ये तो मुझे मालूम नहीं है, तो ये वो अल्लाह ताला के सामने भी ट्रिक करेगा, अल्लाह ताला के सामने भी ये ट्राई करेगा कि ये मालूम नहीं है, ऐसा लगता नहीं कि मैंने किया है। वहाँ भी झुटलाने की कोशिश करेगा, फरिश्तों को झुटलाने की कोशिश करेगा, फरिश्तों ने लिखा हुआ है सारी चीज़ें, तो फिर कोई बात ही नहीं। अब तो अल्लाह ताला कहेंगे चलो ठीक है, तो इसको झुटला रहा है। अल्यौमा नख्तिमु अला अफवाहिहिम, अल्लाह ताला कहेंगे कि उनके मुँह ही बंद कर देंगे। अल्लाह ताला फरमाएंगे उनके मुँह के ऊपर ताला लगा देंगे, अब उनके हाथ बात करेंगे,
कुरान कहता है उनके पैर बात करेंगे, हाथ खुद कबूल कर लेगा, आंखें खुद कबूल कर लेगी कि मैंने ये गुनाह किया जिसका वो मना कर रहा था, उसके हाथ उसके पैर उसको खुद कबूल करेंगे। तो मुशरिकीन की बातें अल्लाह ने नकल फरमाई, यानी अल्लाह सारी बातें जानता है। वकालतिल यहूदु यदुल्लाहि मगलूला गुल्लत अयदीहिम वलुअनु बिमा कालू, अल्लाह ने यहूदियों की बात नकल की। बल्कि कुरान के अंदर एक रिडल है, मुफस्सिरीन ने लिखा है कि कुरान करीम की वो ऐसी कौन सी आयत है कि अल्लाह ने मखलूक से लिया और फिर वही बनाकर फिर मखलूक को वापस भेजा। ये रिडल है कुरान करीम की आयत है जिसको हमारे यहाँ उखाणा कहते हैं, पहली जिसको उर्दू में कहा जाता है। कुरान करीम की ऐसी कौन सी आयत है कि जिसको अल्लाह ने बंदों से लिया मखलूक से लिया और फिर वही बनाकर फिर कुरान के अंदर वापस नाजिल किया उसको, वो सूरह जिन की आयत है। सूरह जिन की आयत है कि जब नबी अलैहिस्सलाम की बासत नहीं हुई थी, आप अलैहिस्सलाम को अभी नबूवत नहीं मिली थी, उससे पहले ये जिन्नात जो थे आसमानों तक जाते थे, शयातीन आसमान तक जाते थे वहाँ पर, अब वहाँ से फरिश्तों की बातों को उठाकर लाते थे, वहाँ से फरिश्तों की फरिश्ते आपस में कोई बात करते थे तो वो थोड़ी सी बात वहाँ से निकाल लेते थे, पूरी बात इनको पता नहीं चलती थी, थोड़ी सी बात वहाँ से लेकर आए। अब यहाँ नीचे आते थे और अपने जो नजूमी होते थे जो सूज़सेयर होते थे उनको ये बताते थे कि हम ये बात, अब वो बात एक पर्सन होती थी उसके अंदर वो दूसरे 90% झूठ मिला देते थे उसके अंदर, फिर यहाँ से बातें झूठ चलती थी। लेकिन जब नबी अलैहिस्सलाम को नबूवत मिली है तो अब सारा निज़ाम इनक्रिप्टेड हो गया है, इनक्रिप्शन शुरू हो गया, अभी सारा इनक्रिप्शन क्या हो गया, शुरू हो गया। अब इनका जाना बंद हो गया ऊपर, वो जाते हैं तो ऊपर से मार पड़ती है। तो इराक के अंदर एक जगह है नसीबीन, वहां पर इनका इज्तिमा होगा जिन्नात होगा कि भाई ये लोग जमा हुए डिस्कस करने के लिए, भाई ये क्या बात हुई, हमारा रूट क्यों बंद हो गया, ये रास्ता जो हम ऊपर जाते थे वहां से लाते थे अब तो बिल्कुल ये ब्लॉक क्यों हो गया, ये क्या बात हो गई, रास्ता क्यों ब्लॉक हो गया हमारा। तो कहा कि चलो भाई ये जिन्नात की पूरी जमात कहा कि पूरी दुनिया में फैल जाओ, जाओ मालूम करो, मालूम करो। अब जिन्नात की एक जमात वो ट्रैवल करती हुई हिजाज के अंदर आई और उन्होंने जनाब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फजर की नमाज में कुरान की कुरान को पढ़ते हुए सुना, कुरान को पढ़ते हुए सुना। इन्होंने नबी को जब कुरान पढ़ते हुए सुना है तो इन्होंने फौरन पकड़ लिया कि ये वही चीज है जिसकी वजह से हमारा जाना, क्योंकि अब ये ऊपर से नीचे आ रही है, अगर अभी भी इनका जाना खुला, अभी इंक्रिप्शन जो शुरू ना होता, जिन्नात ऊपर जाते तो लोगों को कुरान में शक हो जाता, इनका जाना बंद कर दिया गया क्योंकि अब अल्लाह का कलाम नीचे आ रहा है तो पूरा डिजाइन इंक्रिप्टेड हो गए, जा नहीं सकते लोग। तो इन्होंने सुना है फौरन तो उसी वक्त ये कह दिया कि ये यही वो कलाम है अल्लाह, और इन्होंने उसी वक्त नबी की बात पर नबी की कुरान पर ईमान भी ले आए, कुरान खुद अल्लाह ने उनके कलाम को सुना कि जिन्ना आपस में बात कर रहे हैं। कुल ऊहिया इलैया अन्नहु इस्तमा नफरुम मिनल जिन्न यस्तमिउन अल-कुरान, कि जिन्नातों की एक जमात ने कुरान को सुना और फिर वो ईमान ले आए। यहदी इला रुश्दी फआमन्ना बिह, ये कुरान कह रहा है। नबी को तो इस बात का पता नहीं है, ये तो आपस में उनकी डिस्कशन हो रही है जिन्नातों की, अल्लाह ने उनकी डिस्कशन को लिया और फिर बंदों को वापस भेजा वही बनाकर, ये कुरान की आयत है। तो जिन्नात उसी वक्त मुसलमान हो गए, जिन्नातों में भी दोनों तरह के लोग होते हैं भाई, जिन्नातों में भी दोनों तरह के, इसलिए अबू दाऊद शरीफ की रिवायत के अंदर है अबू साइब
रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमा दें कि मैं अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के घर बैठा हुआ था। अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के घर बैठा हुआ था तो मैंने कुछ आवाज़ सुनी, उनके बिस्तर के पास मैंने कोई हड़बड़ाहट की आवाज़ सुनी। तो मैं खड़ा हो गया जल्दी से, अबू साहिब कहते हैं कि मैं खड़ा हो गया। तो अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि क्या हुआ? देखा मैंने कोई आवाज़ सुनी तो देखा तो वहाँ सांप था। वहाँ क्या था? सांप था। अब जैसे आप यहाँ बैठे हुए, अब यहाँ से कोई हड़बड़ाने की आवाज़ आए तो सब बाकी भागेंगे नहीं भाई यहाँ से कि भाई क्या हो गया, एक सांप अगर यहाँ आ गया तो। तो उन्होंने डंडा लिया। अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने पूछा कि भाई क्या इरादा है? कहा कि मैं इसको मारूंगा, मैं इसको मारूंगा। तो अबू सईद खुदरी ने कहा कि ज़रा वेट करो, ज़रा वेट करो। फिर अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने घर के अंदर उनको एक कमरा दिखाया, एक कोठरी दिखाई उनको, एक कमरा दिखाया, कहा कि यहाँ पर मेरा एक चचाजाद भाई रहता था, मेरा कज़न रहता था। गज़वे अहज़ाब के मौके पर हम लोग गज़वे में गए हुए थे, बैटल के अंदर गए हुए थे, उसकी नई नई शादी हुई थी, उसकी नई नई शादी हुई थी। तो उसने बैटल के अंदर नबी से इजाज़त मांगी घर जाने के लिए कि अल्लाह के अभी मैं घर जाना चाहता हूँ, मेरी नई नई शादी हुई है, अपनी बीवी को देखना है, मुझे मुलाकात करके आता हूँ। तो नबी ने कहा कि जाओ और कुछ तलवार वगैरह साथ में लेकर जाओ, कोई नेज़ा वगैरह साथ में लेकर जाओ, खाली हाथ ना जाओ, अपने प्रोटेक्शन के लिए, अपनी हिफाजत के लिए कुछ लेकर जाओ। तो वो अपनी बीवी को अपने घर देखने के लिए आए तो क्या देखते हैं कि उनकी बीवी घर से बाहर खड़ी है, उनकी बीवी घर से बाहर खड़ी है। वाह, अरबों में तो पर्दों का निज़ाम था, ये तो बड़े गैरतमंद होते थे। इनको बड़ा गुस्सा आया कि मेरी बीवी मेरी गैरहाजिरी में घर के दरवाजे पर चौखट पर खड़ी है, वो भी मेरी इजाज़त के बगैर। कहा कि तू अंदर चल। बड़ा उनको थोड़ा सा गुस्सा आ गया, थोड़ी गैरत आ गई। तो कहा कि भाई सब्र करिए मेरे सरताज, ज़रा वजह भी मालूम कर लो कि मैं क्यों बाहर खड़ी हूँ। उनको घर में ले गई तो वहाँ पर एक सांप था। अबू सईद खुदरी उसी घर का ये किस्सा उनको अबू साहिब को बता रहे हैं, कहा कि उनके अंदर सांप बैठा हुआ था। तो वो चूंकि वो तो पहले से अपनी बीवी को देखकर थोड़े से गैरत में आ गए थे और सांप की वजह से उनकी बीवी बाहर निकल गई थी, तो फौरन उन्होंने सांप के ऊपर हमला किया और सांप को नेजा मारा, उन्होंने स्पीयर के जरिए उसको ये कर लिया। अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान फरमाते हैं कि मुझे ये मालूम नहीं है कि सांप पहले मरा या मेरा चचा साहब भाई पहले मरा, दोनों में से पहले मौत किसकी वाकई हुई मैं नहीं कह सकता। उन्होंने उस सांप के ऊपर हमला तो किया, सांप भी जख्मी हो गया, लेकिन जब वो बाहर आए तो मैं देखता हूं कि वो भी मर गए। या तो सांप ही ने उसे काट लिया अबू साहिब को, सांप ही ने अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के भाई को काट लिया था, या ये कि जिन्नातों की किसी जमात ने उनका गला स्ट्रांगल कर दिया था, उनको गला दबाकर मार दिया था। अब ये जो अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के जो चचाजाद भाई है उनको तो ये तो मर गए, अबू सईद खुदरी को भी पता नहीं चला कि भाई, वो फरमाते हैं कि सांप पहले मरा है या मेरा चचाजाद भाई पहले मरा है, अब क्यों मरा वो भी नहीं पता। हो सकता है कि सांप ने ही काट लिया हो सकता है कि वो कोई और मखलूक हो। इनके घर वाले गए जनाब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कि भाई हमारे घर के आदमी को सांप ने ये कर लिया है, वो मर गया है, आप दुआ कर दीजिए कि वो जिंदा हो जाए, आप दुआ कर लीजिए कि वो जिंदा हो जाए। तो जनाब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुर्दे जिंदा नहीं हुआ करते। अब ये तो अल्लाह के पास चले गए, इनकी वापसी की कोई शक्ल नहीं है, वहां से कोई वापस आता नहीं है। अब उनके लिए
इस्तिग़फ़ार करो, अब इनके लिए दुआएं मग़फ़िरत करो। फिर नबी ने फरमाया कि अभी अभी मदीने के अंदर जिन्नात की एक जमात मुसलमान हुई है, जिन्नातों की एक जमात मुसलमान हुई है, लिहाजा अगर तुम उनमें से किसी को अपने घर के अंदर देखो कि वो सांप की शक्ल में आए या किसी और मुजी जानवर की शक्ल के अंदर आए, तो उसे तीन मरतबा डराओ, उसे तीन मरतबा डराओ। अगर वो तुम्हारा मकान छोड़ के न जाए तो उसे कत्ल कर दो, उसे क्या कर दो, जस्ट पासिंग, क्या कर दो, बगैर इजाजत के किसी की मिल्कियत में आप आए हैं। अल्लाह के अभी फरमा दें कि तीन मरतबा उसे डरा हो, अगर वो ना जाए तो उसे मारो। तो इससे मालूम होता है कि नबी के ज़माने में जिन्नात मुसलमान हुए थे। वो तो ये मदीने की बात है, वो उसके वो जो बात है वो तो उस वक्त की जब ये जिन्नातों का आसमान पर जाना बंद हो गया। तो भाई ये इनकी शक्ल में आते हैं, कभी कभार इनकी शक्ल में आते हैं। हज़रत अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह के मलफूजात है, सैयद अहमद रज़ा बिजनौरी रहमतुल्लाह अलैह ने जमा किए हैं, उसके अंदर हज़रत शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह ने, हज़रत शाह साहब अल्लामा कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह ने ये बात लिखी है, मज़ाहिर हक़ के अंदर भी है ये बात कि हज़रत शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह अलैह के एक भाई थे। शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस दहलवी को कौन नहीं जानता, हदीस कुरान हिंदुस्तान के अंदर हदीस लाने वाले कौन है, शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस दहलवी है रहमतुल्लाह अलैह, जिनकी हज्जतुल्लाह अल-बालिगा है, बहुत ही मारिकतुल आरा किताब है। उनके भाई शाह अहलुल्लाह, शाह अहलुल्लाह शाह साहब ने लिखा है, माने कि एक मरतबा बैठे हुए थे, एक मरतबा बैठे हुए थे और दरवाजे पर किसी ने दस्तक दी, दरवाज़ा खोला तो एक सिपाही है, बादशाह का जितना सिपाही होता है ना सिपाही, तो कहा कि बादशाह ने आपको बुलाया है, बादशाह ने आपको, चूँकि बादशाह का हुक्म था, शाही हुक्म है, वो तो बादशाहों का ज़माना, दिल्ली की बात कर रहा हूँ। तो फौरन वो दरवाज़ा खोल के सिपाही के साथ हो लिए, सिपाही के साथ चलने लगे। अब हो सकता है कि वो लाल किले में ले जा रहे होंगे, लेकिन कहाँ, लाल किला भी पास हो गया, वो तो मुझे लेके चल रहे हैं, और मुझे किसी वीरान जगह में ले गए पहाड़गंज की तरफ, और वहां पर एक केव बनी हुई थी, एक गार बनी हुई थी। वो सिपाही मुझे कह रहा है कि इसके अंदर जाओ, अंदर जाओ। तो शाह अहलुल्लाह साहब कहते हैं कि मैं अंदर गया, तो अंदर जाके देखता हूं कि पूरे जिन्नातों का एक मजमा बैठा हुआ है, जिन्नातों का एक पूरा पूरी एक टीम पूरा मजमा बैठा हुआ है, और जो जिन्नातों का जो बादशाह है उनका जो अमीर है वो चेयर के ऊपर कुर्सी के ऊपर बैठा हुआ है, उसकी दाहिनी तरफ एक मुअम्मर एक बुजुर्ग बैठे हुए हैं राइट हैंड साइड में, और सामने एक मयत लेटी हुई है, एक इंसान की लाश, एक बॉडी उसको सुलाया गया है, वो लेटी हुई है, और उसके सामने एक मर्द और एक औरत खड़ी है। अब जैसे ही मैं अंदर गया हूं तो वो मर्द और औरत जो थे उन्होंने मेरी तरफ इशारा किया कि इसने हमारे बेटे को मारा है और हम इससे किसास लेना चाहते हैं, हम उसे रिवेंज लेना चाहते हैं, हम बदला लेना चाहते हैं। असल में हुआ यह था, ये जो शाह अहलुल्लाह है वो कि वो एक मरतबा अपने किसी तसनीफ और किसी किताबों के अंदर मशगूल थे, अपने काम के अंदर मशगूल थे, तो एक सांप का बच्चा निकल आया, एक सांप का बच्चा निकल आया, तो उन्होंने सांप समझ कर उसको मार दिया। वो सांप नहीं था, वो सांप की शक्ल में एक जिन्नात का बेटा था, जिन्नात की कोई औलाद होगी, और उनको तो पता भी नहीं था कि ये सांप है या कौन है। अब ये जो सिपाही उनको लेकर गया है वो बादशाह के सामने कहा कि हम इससे बदला लेना चाहते हैं, ये बात हुई थी। अब उनको जहन में आया कि अच्छा वो सांप का जो बच्चा था वो तो जिन्नात का बच्चा था, मैंने मार दिया। तो वो भी आलिम थे ना भाई, शाह वलीउल्लाह के भाई थे वजह है,
हमारे जैसे होते तो वहीं पर अगर जिन्नात को देख कर वहीं था, पता नहीं क्या क्या हो जाता, लेकिन प्रेशर भी डाउन हो जाता, शुगर भी डाउन हो जाता और पता नहीं क्या क्या गीला भी हो जाता वहाँ वहाँ एक आवाज़ उनकी ऐसा भगता कि उसको वो तो आलिम थे, हदीस जानते थे, तो उन्होंने फौरन हुज्जत की वहाँ पर, कहा कि नहीं आप किसास नहीं ले सकते, आप किसास नहीं ले सकते। क्यों नहीं ले सकते? क्योंकि नबी अलैहिस्सलाम ने ये फरमाया है कि अगर कोई दूसरी मखलूक अपनी हयात और अपनी शक्ल बदल कर तुम्हारे घर के अंदर आ जाए तो उसका खून तुम्हारे लिए हलाल है, तुम उसको मार सकते हो। और ये शक्ल अपनी हयात बदल कर आया था, ये अपनी असल शक्ल में तो आया नहीं था। अब इन्होंने हदीस सुनाई तो वो जो अमीर बैठा हुआ था उनकी दानी तरफ में जो बैठे हुए थे, जो मोहम्मद शख्स बड़ी उम्र के शख्स, वो भी जिन थे, उनसे पूछा कि ये हदीस जो ये बता रहे हैं सही है, ये वाकई तो नबी ने फरमाया है? तो वो जिन कहने लगा कि हाँ ये नबी ने फरमाया है, और जिस वक्त नबी ने फरमाया था मैं वहाँ पर मौजूद था। तो इस बात को सुनकर वो जो जिनों का अमीर था उन्होंने शाह साहब को कहा कि तुम जाओ, बदला नहीं लिया जाएगा उनसे। तो शाह अलुल्ला फरमाते हैं कि मुझे वो किसास और जिन्नातों से मिलने का जो गम था उससे ज्यादा सहाबी जिन से मिलने की खुशी थी। किसी सहाबी जिन से मिलने की खुशी, क्यों सहाबी हुए ना जिन्होंने नबी को देखा है, कि वो तकलीफ में वो चल के आया और वो तो बात ठीक है, लेकिन कहा कि मुझे सबसे ज्यादा खुशी तो इस बात को हुई कि मैंने सहाबी जिन को देखा। शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह, अल्लामा कश्मीर रहमतुल्लाह अलैह ने की मलफूजात के अंदर ये बात लिखी हुई। तो भाई जिन अगर आ जाए घरों के अंदर, निकल जाए सांप की शक्ल में आ जाए, और ये तो मेरा भी तजुर्बा है, हमारे खास दोस्त थे पढ़ने के ज़माने में जिस वक्त हम तालिबे इल्म थे खरोड़ के अंदर, तो हमारी जो मस्जिद मदरसे के जो गेट कीपर जो होते हैं और जो वॉचमैन रात में जो मदरसे की हिफाजत करते हैं उनसे हमारा ताल्लुक़ था, वो बहुत माशाल्लाह बड़े मोटे ताज़े बिल्कुल, यानी अगर हम तीन आदमी मिल जाए उससे भी बहुत ही मोटे ज़बरदस्त। और उन्होंने खुद अपनी कहा, पहले हम उनको यकीन नहीं करते थे, लेकिन इन्होंने ये बात हमें खुद सुनाई। हमारे मदरसे में मतलब एक आमिल आए थे जिनको जिनों का इलम होता है उनको आमिल कहते हैं। तो ये वो कहता है कि मैं खाता भी कुछ नहीं हूँ, पता नहीं मैं क्यों इतना मोटा हूँ। तो वो एक आमिल आए थे, हमने उनको बताया कि भाई था इनको देखो। तो इन्होंने जब इनको चेक किया, इन्होंने देखा तो ये उनसे कह रहे हैं कि तुमने सांप वगैरह मारे हैं, और ये स्टोरी हमको ये सब सुना चुका था, लेकिन हम इतना यकीन नहीं करते थे उसकी बातों का कि ऐसे ही फेंकता हो है। कि रात में उसको किसी को वो खुद को उसको खुद को जागना है तो किसी को साथ में बिठाना है तो कोई एंटरटेनमेंट तो करना पड़ेगा, तो पूरी रात उसको जागना है और मदरसे वाले निकाल देंगे उसको, तो ऐसे अपने किस्से हमको सुनाता था। तो जब आमिल को हमने दिखाया, उसको हम पहचान वाला था, तो आमिल ने जब देखा उसको तो कहा कि तुमने सांप मारे हैं? तो कहा कि बहुत मारे हैं। फिर उसने एक स्पेसिफिक उसको सांप बताया कि तुमने रात में एक मतलब एक सांप मारा था, वो तुम्हारे बिस्तर के ऊपर था। तो कहा कि वो सांप नहीं था, वो तुमने किसी जिन्नात के बच्चे को मार दिया था। अब ये जो जिन्नात थे ना वो तुमसे बदला ले रहे हैं कि तुम कोई भी दवा कर लो तुम पतले होने वाले नहीं हो सकते, तुम कुछ भी नहीं खाओगे तुम्हें मोटे ही होते रहोगे। खैर उन्होंने, लेकिन ये बात सही है। तो भाई लेकिन अब उसको मार सकते हैं कि नहीं मार सकते हैं? तो उसको मार सकते हैं। हमारी अल्लामा शामी रहमतुल्लाह अलैह ने हमारी फतवा की किताबों में ये बात लिखी है। अल्लामा शामी रहमतुल्लाह अलैह ने, अल्लामा शामी ने इमाम तहावी का ये कॉल नकल किया है अपनी फतवा शामिया के अंदर कि भाई चूँकि ये तुम्हारी मिल्कियत में आ गया है, तुम्हारी मिल्कियत में आ गया है और शक्ल बदल के आया है और गैर की मिल्कियत में बगैर इजाज़त के जाना, अब उसको मार सकते हैं। हाँ इतना बात है कि उसको मौका मौका ज़रूर दें,
उसको मौका ज़रूर दिया। अगर कोई दूसरी मखलूक होगी तो ये शामी के अंदर ये अल्फाज लिखे हुए हैं कि इरजिई बिइज़्निल्लाह, कि भाई अल्लाह के हुक्म से चला जाए इसे, या खल्ली सबील अल मुस्लिमीन, ये अल्फाज भी लिखे हुए हैं शामी के अंदर कि भाई मुसलमानों का रास्ता छोड़ दे। तो अगर कोई दूसरी मखलूक होगी, जैसे कि अबू दाऊद शरीफ की रिवायत में कम अज़ कम 3 मरतबा उसको उससे कहें, उसको यानी उसको डराए थोड़ा, अगर वो चला जाए। और हदीस शरीफ के अंदर ये भी आया है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो सफ़ेद सांप होता है, सफ़ेद सांप, वो अक्सर जिन होता है, वो अक्सर क्या होता है, जिन होता है। तो उसको मारने के अंदर क्या करना चाहिए, एहतियात, और खुसूसन वो जो घर के अंदर हो उसको मारने में क्या करनी चाहिए, एहतियात करनी चाहिए। और अगर जैसा कि कहा कि अगर वो दूसरी मखलूक होगी तो उसको कम अज़ कम 2-3 मरतबा उसको अलर्ट करे, उसको वॉर्न करे, फिर भी ना जाए तो उसको क्या कर सकते हैं, मार सकते हैं। तो बात हमारी चली थी कि अल्लाह ताला ने तो मुशरिकीन की बात और यहूदियों की बात को भी कुरान के अंदर क्या किया है, जिक्र किया है। वमा तफ़अलू मिन खैरिन फ़इन्नल्लाह बिही अलीम, कुरान की रिडल, जिन्होंने नबी अलैहिस्सलाम की बात को सुना, अल्लाह ताला ने उन्हीं की बात को फिर कुरान के अंदर क्या किया, नकल किया। वमा तफ़अलू मिन खैरिन यअलमुहुल्लाह, तुम भलाई जो भी करते हो अल्लाह ताला, अल्लाह सुबहान व तआला उसको जानते हैं। फ़मन यअमल मिथक़ाला ज़र्रतिन खैरन यरा, अच्छा अमल चाहे छोटा करोगे बड़ा करोगे अल्लाह जानते हैं। एक जगह पर अल्लाह ताला फरमाते हैं माइंदकुम यनफद व माइंदल्लाहि बाक, कि जो कुछ तुम्हारे पास है वो ख़त्म होने वाला है, जो कुछ अल्लाह के पास है वो क्या है भाई, बाकी रहने वाला है। तो इंसान को चाहिए कि अपना नेमत को बाकी रखने का सबसे आसान तरीका ये है कि अपने पास जो कुछ है वो अल्लाह के हवाले करे, अल्लाह के पास बाकी रहेगा। इंसान अपनी जवानी अल्लाह के हवाले करे, इंसान अपना बुढ़ापा अल्लाह के हवाले करे, वो बाकी। जवानी बाकी रहने का क्या मतलब है, हज़रत हकीम अख्तर साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, उसके ऊपर उनके कुछ अशार भी हैं कि जवानी बाकी रहने का मतलब ये नहीं कि वो कभी बुढ़ा ही नहीं हो, ऐसा नहीं है। खुद नबी पर बुढ़ापा आया, खुद नबी पर बुढ़ापा आया, नबी के पास इतना बुढ़ापा आया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज के अंदर सद्दे के बाद फ़ौरन खड़े नहीं हो सकते, थोड़ी देर के लिए बैठ जाते थे फिर खड़े होते थे। नबी पर भी बुढ़ापा आया है, तो जवान तो कोई नहीं रह सकता भाई। हज़रत मतलब हकीम अख्तर साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मा इंदकुम यनफद व मा इंदल्लाहि बाक का मतलब ये है कि तुम अपनी जवानी अल्लाह के हवाले कर दो, बुढ़ापे के अंदर भी अल्लाह तुम्हारे दिल को जवान रखेंगे, तुम्हारे ईमान की स्पिरिट जो है वो जिंदा रहेगी, तुम्हारे चेहरे का नूर अल्लाह ख़त्म नहीं होने देगा, तुम्हारे इबादत का जज्बा जो है अल्लाह ताला ख़त्म नहीं होने देगा। इसलिए हम अपने बड़े बुजुर्गों को देखते हैं माशाल्लाह, अहलुल्लाह आते हैं 80-80 साल की उम्र में कितना कितना सफ़र करते हैं। मौलाना सैयद अरशद मनी साहब दामत बरकातुल्लाह को देखिए कि 75-77-78 साल की उम्र में इंसान मस्जिद तक नहीं आ सकता, ये वहाँ से हिंदुस्तान से अमेरिका कैनेडा कहाँ कहाँ जाते हैं लोग, ऐसे हमारे कितने अहलुल्लाह है। ये वो बात है। आगे है कि मन आमिल सालिहन फलिनफ्सी, कि तू जो कुछ भी तुम अच्छा अमल करोगे अपनी ज़ात के लिए है। इसलिए इंसान को भाई, इंसान जो कुछ भी अमल करे इंसान को टटोलना चाहिए कि भाई मैं जो कुछ भी अमल कर रहा हूँ मेरे लिए है, यानी उसका फ़ायदा भी मुझे होगा उसका नुकसान भी। इंसान को अपनी नीयत को टटोलना चाहिए भाई कि मैं किस नीयत से ये काम कर रहा हूँ। अगर अच्छी नीयत से करूँगा उसका फ़ायदा मुझे होगा, बुरी नीयत से करूँगा उसका नुकसान भी किसको होगा, मुझे होगा। फिर फरमाते हैं कि वल आयत फिल बाब कथीर, इस बाब में आयत और भी बहुत ज़्यादा है, लेकिन कहा कि चंद आयत में नाफजात के सामने जिक्र कर दी। अब चूँकि वक्त भी ज़्यादा हो गया तो नमाज का वक्त भी बदल गया है, आगे हादिस शुरू कर रहे हैं इंशाल्लाह, उसको अगले हफ्ते पढ़ेंगे दूसरे पढ़ेंगे। सुभान अल्लाह, असर के बाद इंशाल्लाह रमज़ान में। अगर कोई सफ़ीर आ गया बयान करने वाला तो बात और है, फिर उनसे बयान करेंगे इंशाल्लाह। मजलिस तो होगी इंशाल्लाह, या तो जैसे अजीज होगा या कुछ बात कर लेंगे, जो भी होगा इंशाल्लाह।